फिल्म को बनते बनते 3 साल लग गए और तैयारी तो और पहले से ही चल रही थी फिल्म की, बीच में कूदो मत। ये जो कहानी है ये इतनी बड़ी कहानी है कि सबके साथ, सबके साथ, चाहे आप किसी भी स्टेट में हो, किसी भी जगह हो, हर जगह ये महसूस होता है आपको, ऐसा लगता है जैसे हमारे देश से बाहर है वो, पर वो हमारा, हमारे देश के अंदर है और बहुत बड़ा हिस्सा है उसका, बहुत मैरी कॉम है, जैसे पूरे देश का नाम रोशन किया है। और पहली बार बॉलीवुड में कोई लीड एक्टर आ रहा है, जैसे लुक्रम, पहली बार बॉलीवुड में किसी ने ये स्टेप लिया है, और उसके लिए जो सबसे मैं धन्यवाद करना चाहूँगा प्रोड्यूसर्स का, क्योंकि ये करेज दिखाना बहुत बड़ी बात है कि आप किसी नए लड़के पे इतना बड़ा गेम खेल रहे हैं। इट्स वेरी गुड, बहुत सही बात है सर, बहुत सही बात है। और पूरा सपोर्ट रहा अभी तक, यहाँ तक जब भी, जब किसी फिल्म की कंप्लीट हो जाती है तो ये आसान नहीं होता है, यहाँ तक पहुँचना ही अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि ट्रेलर लॉन्च हो रहा है फिल्म का, फिल्म रिलीज हो रही है, और उसमें पूरा सपोर्ट रहा प्रोड्यूसर्स का। उसके अलावा बीजू हैं हमारे साथ, बीजू ने बहुत सारी फिल्में की हैं, सृष्टि हैं, मोहित हैं, जितने भी, सॉरी मैं सबका नाम तो नहीं ले पाऊंगा, लेकिन जितने भी छोटे बड़े राइटर एक्सपर्ट हो गए, अखिलेश जी हो गए, क्रैश कोर्स, पर आई एम श्योर आपने बहुत अच्छा किया है जितना भी आपने देखा है। एंड हाउ हैव यू बीन गॉट इनटू एक्टिंग, बिकॉज़ आई बिलीव दिस इज योर डेब्यू मूवी, दैट्स व्हाट एवरीबॉडी इज सेइंग, ये आपकी फर्स्ट मूवी है, तो ये आप, हाउ इज योर एक्सपीरियंस बीन, हाउ इज योर जर्नी बीन सो फार, कैसे शुरुआत हुई आपके जर्नी? जब मैं बॉम्बे पहले बार आया था तो करना पड़ता है, I mean, just to get that, very true. I swear, I mean, like, इतना मेहनत होता है, I mean, for that small bits of fame, you have to work so hard and क्या बताऊँ आपको, I mean, and, मुझे हमेशा चाहता था कि field में रहूँ, but I do have a career back, I mean, with design and all, but oh, so you mean to say you're a designer as well? Yes. No wonder you dress so well over here. Everybody, well, Mr. Lukram is also a designer, yeah. So that's really glad to know over here. And at the same time, आप मुझे बताइए कि जर्नी तो 3 साल की रही, everything. जब इस मूवी में मोमेंट्स रहे हैं जहां आपको अपसेट रहना होगा, so did it affect your personal life also? एक्चुअली क्या है, दिस मूवी इज वेरी क्लोज टू मी ऑल्सो, बिकॉज जो भी हुआ है उसके साथ वो मेरे साथ भी असली में हुआ था एक्चुअली, सो इट्स काइंड ऑफ क्लोज टू माई हार्ट। तो आई स्टडीड इन रायबरेली लखनऊ, दैट वाज लखनऊ वेयर दिस वाज शॉट, एंड वाओ, सो यादें ताजा हो गई, मतलब ताजा बहुत, दैट्स अमेजिंग। सो इट वाज मोर ऑफ लेस, इट वाज लेस ऑफ एक्टिंग, मोर ऑफ reimagining and re-experience or re-experience real life experience karna, bahut sahi baat hai, ha, so it was just it was nice ki mujhe ek aisa jo mere jo story hai I could tell the people, ye bahut acha laga mujhe, that's really glad to know. At the same time mujhe is baat ki bahut khushi hai ki aapne yahan pe jitna bhi ho bahut hi naturally us baat ko aage lekar aaye hain, and it's not a simple thing, ye topic bahut hi important hai kyunki aapko aage leke jaane wale zyada log nahi hote lekin piche khinchne wale zyada log hote hain, so this is, I believe this movie covers that. Thank you so much everybody, please put your hands together for Lukram over here. How about we speaking over here with Bicho? Yeah, all right, well Bicho, aapka humne wahan pe ek chhota sa trailer mein namuna to dekh liya hai, what character are you playing in the movie? I don't want to say hello, good evening to all of you. I'm so sorry that it's we delayed for like 1.5 hours. I don't want to say a lot about the character, but actually you know, it's more about him, you know, the entire film is about him and the journey of about a northeastern boy, like, you know, from a small town to a big cities and what kind of a struggle that he faces. It's not just about in the football, it's about in, like, it's a reality, you know, when you go out to metropolitan cities you face a lot of you know, like racism, discriminations and all. I have gone through a lot, you know, it's about him, so I don't want to say much about myself here in this film, it's more about thank him, you so know, much so. Thank you so much everybody. Movie is focused on Lukram and it's about his journey, and usi ki journey mein ek chota sa hissa play kar rahi hu. I think kehte hai na kabhi kabhi aapki life mein koi aata hai to even if they leave they give you the right push, so वैसा ही कुछ है maybe, and it was fun working on the film, puri team bahut achhi thi and I really hope you all like it, we worked very hard for it, absolutely. acha aap mujhe bataiye,
I must say there are three major heroes in this film. One is the director, this friend of mine, the writer, and the backing up producer. The kind of atmosphere which we were in and difficulties and we faced and the way this film went on, it was a really marathon task because the weather was not allowing, everything was there. And this, our man, left no stone unturned. This guy is a brave guy. He was always there on the side. A strong roots are important, definitely, for a strong team. And films like this are basically backed by good content, by good, niyat achhi. अगर चलेगी तो लुक्रम की वजह से चलेगी, इसलिए वो चाहते थे कि लुक्रम को आगे बढ़ाया जाए, फिल्म को आगे बढ़ाया जाए, कंटेंट को आगे बढ़ाया जाए। फेस तो आता जाता रहता है, पर ये नया है उनको। तो आपने बहुत सारी फिल्मों में भी देखा होगा, बहुत सारे इवेंट्स में भी देखा होगा, पर ये पहली बार है, ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि नॉर्थ ईस्ट का लड़का लीड भी कर रहा है और उसकी खुद की भी एक जर्नी है। तो मीडिया का सपोर्ट चाहिए और जो एक्टर है हमारे उनका सबका सपोर्ट है, पर वो बहुत स्मार्ट है, उनको पता था कि लुक्रम को आगे नहीं बढ़ाएंगे तो फिल्म नहीं चलेगी, इसलिए वो यहाँ पे नहीं आ पाए। बिल्कुल सही बात है, आई टोटली अग्री सर। डेफिनेटली कुछ कमिटमेंट भी है, एट द सेम टाइम वेल दिस इज नॉट एज प्रमोटिंग अ न्यू फेस व्हिच इज रियली इंपॉर्टेंट। एंड यहाँ पे वी हैव अ स्पेशल गेस्ट जो आज हमारे साथ ज्वाइन किए हैं, योगेश सर। सर प्लीज, ही इज फ्रॉम ब्राइट आउट ऑफ मीडिया, मुझे इंट्रोडक्शन की कोई जरूरत नहीं है इनके लिए बोलने की। सर आपका क्या कहना है इस मूवी के बारे में, पेनल्टी, फुटबॉल प्लेयर की कहानी? अभी आया हूँ, मैंने ट्रेलर तो देखा नहीं है, लेकिन एक बात जरूर है कि मैंने जितने भी सुपरस्टार्स हैं उनकी पहली फिल्म मैंने की है, तो जो भी ऑडियंस गाइड में सलमान भाई, ऋतिक, रणवीर, अक्षय, अभिषेक, दीपिका, मल्लिका, अभिपाल, जो भी सुपरस्टार्स एक्टर सेलिब्रिटीज पहली फिल्म ब्राइट ने की है, तो ये लोग का भी आई होप कि मेरा हाथ लकी हुआ है और इनकी फिल्म का पहली बार। जैसे आपकी कंपनी का नाम ब्राइट है वैसे इनका फ्यूचर भी ब्राइट रहे। 100% बिल्कुल, जो हिसाब से मैंने भी सुना है कि फुटबॉल पे है, जो भी है समझो, क्रिकेट, फुटबॉल, जो भी चक दे से लेकर सब फिल्में हिट हो गई है, लगान से लेकर सब जो भी स्पोर्ट्स पे फिल्म बनी है, तो ये फिल्म भी आई थिंक अच्छी होगी और अच्छी चलेगी। एब्सोल्युटली, डेफिनेटली। सर वैसे अभी स्पोर्ट्स की ही बात करें तो आपको फुटबॉल में दिलचस्पी है या कोई और स्पोर्ट्स? मुंबई फुटबॉल टीम का पूरा मैं स्पॉन्सर हूँ। रणवीर कपूर सर मेरे बरसों से दोस्त थे और मैं 3 साल से उनके साथ स्टेज पे अवार्ड देता हूँ। पहले क्रिकेट में खेलता था, अभी फुटबॉल में इंटरेस्ट ले रहा हूँ। डेफिनेटली, थैंक यू सो मच सर। ऑल्सो वेल आई रिक्वेस्ट ओवर योर आर beautiful about the cast. I love the trailer. और स्टोरी का अगर मैं कुछ संक्षिप्त में कहूँ तो बात कुछ ऐसी है, ख्वाब टूटे हैं मगर हौसले जिंदा हैं, ख्वाब टूटे हैं मगर हौसले जिंदा हैं, जहाँ आप जैसी टीम हो वहाँ मुश्किलें शर्मिंदा हैं। बात करूँ अगर ये जो पोस्टर की द इंडिया, जब मैंने देखा यहाँ पे इंडिया लिखा हुआ है, इट इमीडिएटली गॉट कनेक्टेड टू माई सोल, बिकॉज मेरा इंडिया इज लाइक माई सरनेम, सुमन चेलानी, मिस इंडिया इंटरकॉन्टिनेंटल, सो इट इज लाइक माई सरनेम एंड इट इज सो क्लोज टू माई हार्ट एंड आई कैन एब्सोल्युटली इमेजिन, मैं ये महसूस कर सकती हूँ कि जिंदगी में इतनी मेहनत करने के बाद जब मुकाम एक गोल या डेस्टिनेशन पे जब पहुंच जाते हैं तो क्या महसूस होता है। तो यू हैव ऑलरेडी मेड एन अमेजिंग मूवी, ऑल योर हार्ड वर्क इज ऑलरेडी देयर ऑन द प्लेटफॉर्म। आई विश यू ऑल द बेस्ट एंड आई रिक्वेस्ट ईच वन ऑफ यू, जब भी आप ये मूवी देखें तो इंस्टाग्राम पे इनको टैग जरूर करें। थैंक यू सो मच, इट्स अ प्लेजर हैविंग। डिस्कशन करते थे कि ये मूवी बन रही है, तो हम स्टोरी पे सारी डिस्कशंस होती थी, तो बेसिकली ये सबकी लाइफ की कहानी। अब अगर देखा जाए तो हम इंडियन इंडिया से बाहर जाके कहलाते हैं। इंडिया में हम या तो कोई गुजराती है या कोई बिहारी है, इंडियन सिर्फ हम बाहर जाके कहलाते हैं। तो बेसिक थॉट वही था और वहीं फिर जो नॉर्थ ईस्ट काफी लोग नहीं जानते, अपने देश का हिस्सा समझते ही नहीं इन लोगों को, तो वो चीज हमें पहुंचानी थी ऑडियंस तक, तो वही सोचकर हमने स्टोरी लिखी। एंड फुटबॉल, आई थिंक वी चोज द मीडियम फुटबॉल टू नरेट दिस स्टोरी, बिकॉज स्पोर्ट्स
और नॉर्थ ईस्टर्न और स्पोर्ट्स में फुटबॉल सबसे क्लोज है नॉर्थ ईस्ट इंडिया के, लाइक देर आर द बेस्ट प्लेयर्स इन नॉर्थ ईस्ट इंडिया. एंड लाइक अगर फुटबॉल में ही नॉर्थ ईस्ट इंडियंस के साथ इतना रेशियल डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है तो सोचिए लाइफ में कितना होता हो. सो दैट वॉज द बेसिक थॉट एंड वी बिल्ट अ स्टोरी ऑन दैट. एंड बहुत खूबसूरत, थैंक यू सो मच एवरीबॉडी, प्लीज क्लैप फॉर हिम ओबिया एंड आवर ब्यूटीफुल प्रोड्यूसर मैम. तो आपने ये सब बता ही दिया है, अभी बताने के लिए कुछ नहीं है, बट यही बोलना चाहूँगी कि हमारी पूरी टीम ने बहुत मेहनत किया है और मे बी आप लोग मैथ्यू से नहीं मिले हैं, हमारे डीओपी, उन्होंने भी बहुत मेहनत किया है, नाम लिया नहीं होगा बट बहुत बहुत मेहनत किया सुल्तान अभी नहीं है यहाँ पे, बट सब ने मेहनत किया है, मैं ज़्यादा क्या बताऊँ क्योंकि शुभम जी ने बता ही दिया है. थैंक यू सो मच. Thank you so much, ma'am. All the best for this play. ऐसा भी होता है, ये होता है, तो मेरे को बहुत बुरा लगा और मेरे को फिर फील हुआ कि हाँ यार ये फिल्म सच में आनी चाहिए और इतनी कमाल की आनी चाहिए कि सबको खुद पे जो कर चुके हैं उनको भी शर्म आ जाए कि हमने क्या किया था, हमारे हिंदुस्तान के बंदे के साथ हमने क्या किया था. सो प्लीज आपके जितने रिश्तेदार दोस्त जो भी हैं तो उन्हें प्लीज बताइए कि 26 तारीख को या उसके बाद एक हफ्ते तक जब भी आप लोगों को टाइम मिले आपके पास नजदीकी सिनेमाघर या दूर वाले प्लीज जाके देखो, हम सब ने बहुत मेहनत की. थैंक यू गाइस, थैंक यू सो मच. और मैं आई कैन वाउच फॉर दैट, लुकरम ने बहुत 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 मेहनत की है, खून पसीना बहाया है, थक थक के बेचारा, हम लोग तो साइड में बैठ के पॉपकॉर्न खाते रहते थे, ये बेचारा ही सुकी वर्किंग हार्ड. एंड आई थिंक मनी मन लुकरम ने हमें कई बार ऐसे गुस्से में देखा भी है कि तुम लोग आराम कर रहे हो और मैं यहाँ मेहनत कर रहा हूँ, बट ही इज वर्क वेरी हार्ड एंड लुकरम लुकिंग अमेजिंग इन द फिल्म. थैंक यू सो मच, यू आर आल्सो लुकिंग अमेजिंग. यार 4 साल हो गया, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, घर पे तो बहुत तमाशा हो रखा है. एक्चुअली क्या है, दिस इज मोर सबके लिए एक्चुअली, नॉट जस्ट मी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो मैंने महसूस किया था इन माई कॉलेज डेज सबके साथ होता है, व्हेन वी एज इंडियंस व्हेन वी गो आउटसाइड हमारे साथ ये सब होता है, तो दिस वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू नो कि जो फीलिंग है दिस होल एक्सपीरियंस यू शुड नो एंड यू शुड लर्न टू लिव टुगेदर. आप ही सोचिए ना, अगर आप हिंदुस्तान का ही हिस्सा हैं, जिस मुल्क में आपने जन्म लिया है, आप यहीं रहे पले बड़े हैं और आपको कोई ऐसा महसूस कराए कि आप उसका हिस्सा नहीं है तो आपको कैसा लगेगा, आप ही के घर में अगर आपको एक बाहर के इंसान की तरह ट्रीट किया जाए, तो इसलिए ये कहानी आई थिंक हम सबको छू गई थी, इसलिए हम सब इसका हिस्सा बने और हमने खूब मेहनत से इसे निभाने की कोशिश की, बिकॉज ये कहानी टॉपिक बहुत सेंसिटिव है और आई थिंक एक ऐसा मैसेज है जो दुनिया को मिलना चाहिए. सबके लिए एक्चुअली, सबके लिए, कोई एज के लिए डिफाइन नहीं है एक्चुअली, सबको रिलेटेबल लगेगा ये सब. जो स्टोरी है, जो स्टोरी लाइन है, जो जैसे कैप्चर किया है, इसमें ऑल रेंज के लिए एक्चुअली. गर्मी बहुत था बट बहुत सपोर्टिव कास्ट, बहुत सपोर्टिव क्रू, प्रोड्यूसर्स वर अमेजिंग, सीन के हर शॉट में दे वर देयर, लाइक क्वालिटी इंश्योरेंस एंड सीन की काम हो रहा है कि नहीं, दे वर वेरी एवरी सिंगल डे जस्ट अमेजिंग. Such
happy to be cast against a handsome and good looking guy. I'm also happy to be cast against such a beautiful, gracious woman. Locations. So the main jo school wala locations hai, main the major movie was shot in Lucknow, 2016. Immediately after a month, Bhiwandi mein shoot all the football scenes were shot in Bhiwandi. Uske baad 4 days there were some Shillong scenes, which was supposed to emulate Manipur. And beautiful view. The videography, the cinematography is very beautiful. The whole scenario, the scenes, everything is very reminiscent of Manipur, and you have the authentic look. And Mumbai mein when we were shooting, it was raining. सुबह की शिफ्ट मतलब 12 बजे की धूप यहाँ की लखनऊ में 7 बजे की शिफ्ट 12 बजे की धूप का टेम्परेचर 7 बजे और 12 बजे क्या हाल होता होगा बट 20-25 दिन रहे फिर उसके बाद में यहाँ पर भी शूटिंग किया भिवंडी में बहुत डिफिकल्ट फिल्म थी ये स्पोर्ट्स पे फिल्म बनना बड़ा मुश्किल होता है बहुत मुश्किल एंड आई एम प्लेइंग अ लथार्जिक कोच जैसे कैरेक्टर है कोच का जो मैं बेसिकली पर्सनल लाइफ में भी लथार्जी की हूँ एंड इज अ कॉमिक रिलीफ एंड केके मेनन दिस इज माय फर्स्ट प्रोजेक्ट विद केके उसके बाद हमारा दूसरा मेरा प्रोजेक्ट रिलीज हुआ डिसफंक्शनल फैमिली तो बालाजी ऑल्ट का था बट इट वॉज वेरी डिफिकल्ट जर्नी प्रोमो बहुत अच्छा काटा है एंड आई होप थिंग्स डू वेरी वेल दिस मैन आवर फ्रेंड हैज वर्क वेरी हार्ड धनवंतरी जी put a lot of effort, lot of money, lot of publicity. I hope it does well for my debutant director Shubham. बाकी और क्या मैं बोलूँ फिल्म के बारे में? मैं आपको बताना चाहूँगी कि इस स्टोरी से पहले मैंने एक स्टोरी डिसाइड किया था, that was Chidam. उससे काफी प्रोमो किया हम लोगों ने, but जब ये स्टोरी हमको मिली, हमने उसको कैंसिल किया और मेरी पहले से ही ख्वाहिश है कि मैं स्पोर्ट्स से कोई फिल्म बनाऊँ. हमने सुनने में आई तो बहुत पसंद है, बहुत लोगों ने मेहनत की तब जाके है. देखिए फिल्म का जो बेसिक टॉपिक है रेशियल डिस्क्रिमिनेशन. अब रेशियल डिस्क्रिमिनेशन देखा जाए तो सिर्फ नॉर्थ ईस्ट इंडियंस के साथ नहीं, इंडिया में पूरे इंडिया में सब लोगों के साथ हो रहा है. हम इंडिया से बाहर जाते हैं तो इंडियन कहलाते हैं, इंडिया में हम या तो पंजाबी है या गुजराती है या बंगाली है, तो उस तरीके से हम बटे हुए हैं. तो बेसिक थॉट यही था और नॉर्थ ईस्ट इंडियंस के साथ काफ़ी हद तक होता है और ये बहुत कम लोगों को पता है, तो थॉट यही था और यही सोचकर हमने स्टोरी लिखी. स्टोरी के बारे में तो अस्पर्शन ने बताया और शुभम ने भी कहा है पहले. मैं जो कहना चाह रहा हूँ कि इसमें सबसे ज़्यादा धन्यवाद है प्रोड्यूसर का जिन्होंने नए पे पैसा लगाया, जो कोई नहीं करता, जल्दी नहीं करते, नाम के पीछे लगाते हैं या काम के पीछे लगाते हैं, लेकिन उन्होंने नए के पैसे, इसलिए मेरे तरफ से तो सबसे ज़्यादा धन्यवाद प्रोड्यूसर को है कि उन्होंने लगाया तो ये स्टोरी सामने आया और आज देख रहे हैं इतना अच्छा पीरियड. आपने सबका रिस्पॉन्स अच्छा है, आप लोग का मीडिया का सपोर्ट चाहिए ताकि ये आगे प्रमोट हो और हिट हो, सुपर हिट हो, चले दौरे. आई टोटली एग्री. ये जैसे हम बात करते हैं कि कंटेंट आज के टाइम पे किंग है, लेकिन कंटेंट पे पैसा लगाने वाले बहुत कम प्रोड्यूसर थे. और ये जब हमने नरेशन दिया था प्रोड्यूसर्स को, दे लव द स्टोरी. कौन एक्टर इसमें आएगा कौन नहीं आएगा, उससे पहले उनको ये था कि स्टोरी बहुत पसंद आई.
अच्छी बात है कि उन्होंने इस पर इन्वेस्ट किया एंड द प्रोडक्ट इज इन फ्रंट ऑफ यू. आई होप सबको पसंद आए. कैरेक्टर का नाम इस फिल्म में रोहन है एंड रोहन एक ऐसा बंदा है जो बहुत ही हेल्पफुल है. ही इज़ वेरी सिंसेयर विथ हिज वर्क. ही इज़ गुड इन प्लेइंग फुटबॉल और आई थिंक आप लोगों को काफ़ी गोल्स मेरी तरफ से पढ़ते हुए दिखेंगे मूवी में. सो आई एम प्लेइंग द लीड फॉरवर्ड इन द टीम एंड ऑल्सो मैं लुकराम की जो पूरी जर्नी होती है एंड मंजोत एंड लुकराम हम लोग कैसे लोग हेल्प करते हैं आपस में एक दूसरे को एंड यू नो वी ट्राई टू मेक श्योर कि हमारी टीम में कोई प्रॉब्लम ना आए हमारे स्पोर्ट में कोई प्रॉब्लम ना आए एंड यू नो वी ऑलवेज वेरी सपोर्टिव ऑफ हिम इन द फिल्म. सो आई एम होपिंग आप लोग को मेरा कैरेक्टर पसंद आएगा. आप क्या कहना चाहेंगे मैं टीम का कैप्टन प्ले कर रहा हूँ तो ऑब्वियसली बहुत महत्वपूर्ण किरदार है हमारा और लाइक पूरी टीम को संभाल के चलना पड़ता है. सीनियर्स को जूनियर्स को उनके झगड़े को सब कुछ फील्ड में भी फील्ड के बाहर भी तो बहुत अच्छा है करेक्टर है देखेंगे तो मज़ा आएगा. आप जैसा बोलेंगे वो वैसा करेंगे टेंट्रम नहीं होता. बहुत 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 स्मूथली सब ने बहुत मेहनत के साथ काम किया बहुत आसानी से हो गया उसमें कोई उतनी दिक्कत नहीं हुई. दिक्कत हमें इसलिए हुई हम 49 डिग्री सेल्सियस में शूट कर रहे थे पर फिर भी सारे जो हमारे फिल्म के स्टार भी हैं के सर मंजोत आकाश सब ने बहुत बहुत मेहनत किया सब ने बहुत सपोर्ट किया. ऐसा लगा ही नहीं कि फिल्म में इतनी मुश्किल आएगी मुश्किल होगी कुछ नहीं हुआ बहुत आसानी से फिल्म बन गई और रिजल्ट आपके सामने है. सबका सपोर्ट था तब इतनी अच्छी फिल्म बनी है. बस सपोर्ट नहीं होता तो शायद मुश्किल होता फिल्म बनाना. देखिए एक इसमें दो चीज़ें नहीं हैं. एक तो पहली बार कोई नॉर्थ ईस्ट का लड़का लीड प्ले कर रहा है. हम बोलते ज़रूर हैं आप मैरी कॉम ही आप चाहे देखें मैं पर्टिकुलर किसी फिल्म को नहीं बोलना चाहता था सॉरी लेकिन हम बोलते हैं कि ये हमारे देश का हिस्सा है हमारी कंट्री का हिस्सा है. पर पहली बार इतना लंबा टाइम हो गया बॉलीवुड में पहली बार कोई नॉर्थ ईस्ट का लड़का लीड प्ले कर रहा है और कॉन्सेप्ट अपने आप में एक तो बहुत नया है. लुकरम का फेस बहुत इम्पॉर्टेंट है एक क्योंकि सबको पता है कि हमारे देश में क्या होता क्या है. हम यूनिटी एंड डाइवर्सिटी की सिर्फ बात करते हैं देश में एकता अनेकता की बात करते हैं पर ऐसा कुछ है नहीं. रियलिटी जो है वो आपको ट्रेलर में दिखी गया है यही रियलिटी है हमारे कंट्री की. तो वो बस हम चाहते हैं कि फिल्म से संदेश पहुँचे और लोगों के विचार में परिवर्तन आए. जी मेरा किरदार हल्का सा नेगेटिव है तो जब डायरेक्टर सर ने मेरे को ये चीज़ बताई कि ऐसा ऐसा कुछ प्ले करना है और कहानी इसके ऊपर है तो मैंने घर जाके ये चीज़ सोची कि हाँ इंडिया में ये सब होता है हमारे लोगों के साथ और जो ये करते हैं उनको शायद पता भी नहीं होता कि हम ऐसा कुछ कर रहे हैं हम किसी को हर्ट कर रहे हैं. तो सर ने बताया कि इसमें नेगेटिव कैरेक्टर होगा तो मैंने कहा हाँ सर मैं ज़रूर प्ले करना चाहूँगा ताकि मैं कुछ प्ले करूँ और सामने वाला देख के ये समझे कि यार हाँ इसने गलत किया ये मैं कभी नहीं करूँगा. तो मैं चाहता था कि मैं उस कैरेक्टर को उस तरीके से स्क्रीन पर ला सकूँ और मेरे कैरेक्टर का नाम क्षितिज है. अगर आज सर नहीं होते तो शायद क्षितिज भी नहीं होता. तो थैंक्स टू सर कि उन्होंने मुझे इस लायक समझा कि मैं ये कैरेक्टर प्ले कर सकूँ. लगी कि जो इसको उसमें एक लुकरम करके एक
कैरेक्टर है उसको नॉर्थ ईस्ट का बताया गया है। जब भी अब तक जो मैंने बॉलीवुड मूवीज देखी हैं, नॉर्थ ईस्ट के कैरेक्टर को